हेलो बेटा। हेलो मैम। कैसे हो बेटा? मैं अच्छे हो? यस मैम। कि बहुत अच्छे हो? मैं बहुत अच्छी हूँ। बहुत अच्छे हो। अच्छा बेटा, अभी मुझे ये बताओ, आप कौन कौन से पंछी देखते हो? मैम चिड़िया। और मैम कबूतर। हाँ, और पिजन। और हाँ, कौवा हो गया। मैम पीकॉक। पीकॉक हो गया। मैम पैरेट। पैरट हो गया। मैम ईगल। ईगल हो गया। और चिड़िया। हाँ, डक। डक। हाँ, डक हो गया। चिड़ी। चिड़िया होगी। ठीक है, अभी ये देखो, मेरे पास एक चार्ट है जिसपे अलग अलग पक्षी हैं। ठीक है, पक्षियों को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? बर्ड्स। क्या बोलते हैं? बर्ड्स के पास क्या होता है? मैम चोंच। उड़ने के लिए क्या होता है? मैम पंख। आपके पास पंख है? नो मैम। चिड़िया के पास है? यस मैम। कितने कितने बड़े होते हैं? किसी के पास छोटे होते हैं, किसी के पास बड़े पंख होते हैं। ठीक है, और जो भी उड़ते हैं उनको क्या बोलते हैं? बर्ड्स, पक्षी। ठीक है, अच्छा देखो, ची ची की आवाज कौन निकालता है? चिड़िया। पक्की का बात है? यस मैम। पक्की कैसे करती है चिड़िया? मैम चिड़ी। और आप कब सुनते हो ची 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 ची? मैम सुबह सवेरे। सुबह सवेरे जब भी हम उठते हैं तो वो क्या करती है? ची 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 कि मुझे भी खाना डालो। आप तो उठ गए हो, चाय पी ली, दूध पी लिया, मुझे तो डाल दो कुछ। ठीक है, अच्छा कौवा कैसे करता है? काव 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 ऐसे करता है। यस मैम। हाँ, कौवे को और क्या बोलते हैं? Crow। क्या बोलते हो? Crow। क्रो। पैरट। पैरट का कलर कौन सा होता है? मैम ग्रीन। और उसकी बीक बीक का कलर, चोंच का कलर कौन सा होता है? मैम रेड। कौन सा कलर होता है? रेड। और वो तोते को और क्या बोलते हैं? घरों पे रखा होता है ना जिन्होंने, वो कौन सा नाम रखते हैं? मैम मिट्ठू। मिट्ठू। वो पोइम सुनी है, मिट्ठू मिट्ठू मैं तोता, है ना? वो किसकी है? तोते की है। ठीक है, अच्छा देखो, एक पिजन है। यस मैम। पिजन होते हैं। यस मैम। पिजन क्या करते हैं? गुटरू ऐसे करते हैं ना? यस मैम। ऐसे ही करते हैं ना? यस। हाँ, और जो पिजन होते हैं ना, उनको हिंदी में हम क्या बोलते हैं? कबूतर। कबूतर। हाँ, हमारा नेशनल पक्षी कौन, नेशनल बर्ड कौन सा है बेटा? पीकॉक। कौन सा है? पीकॉक। पीकॉक को और क्या बोलते हैं? मैम मोर। हाँ, मोर के पास सुंदर सुंदर क्या होते हैं? पंख। पंख होते हैं ना? हाँ, और जो मोर होता है कौन सी चीज पसंद नहीं करता? अपने शरीर में कौन सी चीज पसंद नहीं करता है? मैम पंख। उसके पैर। हाँ, अच्छा ये क्या है? मैम मुर्गा। मुर्गा। मुर्गे को क्या बोलते हैं? कॉक। हाँ, कॉक। और ये क्या है? मैना। हाँ, और तोता और मैना की जोड़ी बनती है। तोता और मैना दोस्त होते हैं, अच्छे अच्छे दोस्त। कौन से होते हैं? दोस्त। हाँ, तोता और मैना। और जो मैना, वो भी ब्लैक कलर की होती है। सॉरी, कोयल जो होती है ना, कोयल का रंग भी ब्लैक होता है, और जो कौवे का कलर होता है वो भी। हाँ, लेकिन जो कोयल होती है वो मीठा बोलती है, अच्छी आवाज लगती है सबको। ठीक है, और जो कौवा होता है वो थोड़ा कड़वा और ऊंचा बोलता है। ठीक है, इसलिए उसकी आवाज सब पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, हाँ, जो स्वैन होती है वो कहाँ पे चलता है? हाँ, पानी में चलता है। हंस कहाँ पे चलता है? हाँ, पानी में चलता है। हाँ, वेरी गुड। हाँ जी, पेंगुइन। हाँ, पेंगुइन भी एक होता है। ठीक है, हाँ, अभी डक है। डक को क्या बोलते हो? क्या बोलते हो डक को?
बोलते हो डक को? सीधे होकर बैठो बेटा। डक को क्या बोलते हैं? बत्तख। बतख। क्या बोलते हो? बतख। हाँ बत्तख। कोयल को पपीहा भी बोलते हैं, ठीक है। अभी हैन को क्या बोलते हैं? मुर्गी। कॉक को क्या बोलते हैं? मुर्गा। मुर्गा। और हैन को क्या बोलते हैं? मुर्गी। मुर्गी। अभी आपको पता चल ना। और जो ईगल होता है, ईगल के बारे में आपको पता है? Yes, ईगल ma'am. के इतने बड़े बड़े पंख होते हैं, कितने बड़े बड़े। हाँ, और सबसे ऊंची उड़ारी आकाश में कौन लगाता है? ईगल। कौन लगाता है? हाँ, और ईगल को हमारे हिंदू धर्म में पूजा भी जाता है गरुड़ भगवान के रूप में, ठीक है। और गुरु गोविंद सिंह जी का जो पक्षी जो अपने साथ रखते थे वो कौन सा था? ईगल, ठीक है। हाँ, अभी देखो क्रो हो गया, स्पैरो हो गई, और कौन सा हुआ? मुर्गी। हाँ, हैन हो गई, और पिजन हो गया, और पीकॉक हो गया, पैरट हो गया, डक, हैन हो गया, डक हो गया, और कबूतर हो गया, मैना हो गई, और ईगल हो गई। अच्छा, इसमें से हमारा नेशनल कौन सा है? नेशनल बर्ड पीकॉक। और जो सबसे ऊंचा उड़ता है उसका नाम क्या है? ईगल। हाँ, ईगल। और सुबह सुबह कौन उठाती है? चिड़िया। मिठू मिठू किसको कहते हैं? तोता। दो सेम कलर के जो पक्षी कौन कौन से हैं? क्रो और कोयल। हाँ, क्रो और कुकू कोयल, ठीक है बेटा। हाँ, ये दोनों जो है वो एक ही रंग के होते हैं, ठीक है बेटा। स्वैन कहाँ पे चलती है? पानी में। पानी में चलती है। वेरी गुड। अभी आपको पता चल गया? यस मैम। ठीक है। ओके बेटा, थैंक यू बेटा, बाय बाय बाय। मैम।